रेगिस्तान में एक हाथी और एक बंदर बैठकर बातें कर रहे हैं। हाथी कहता है, बंदर भाई चलो अपना घर बनाते हैं। बंदर मुस्कुराकर सिर हिलाता है। फिर हाथी अपनी सूंड से दूर दूर से बड़ी बड़ी लकड़ियां लाता है और पीछे धूल उड़ती है। बंदर फुर्ती से दौड़ता है और दूर दूर से छोटी छोटी टहनियां लाकर ढेर करता है। दोनों मिलकर घर का ढांचा बनाते हैं। हाथी बड़े लकड़ी के खंभे खड़ा करता है और बंदर ऊपर चढ़कर टहनियां जोड़ता है। आखिरकार उनका घर पूरा बन जाता है। दोनों खुशी से ताली बजाते हैं और गर्व से अपने घर को देखते हैं। तभी अचानक आसमान में काले बादल छा जाते हैं और तेज बारिश शुरू हो जाती है। रेगिस्तान में पानी का सैलाब आ जाता है और हाथी बंदर का घर बहने लगता है। घर टूटकर बिखर जाता है। दोनों दुखी होकर जमीन पर बैठ जाते हैं और रोते हुए कहते हैं, हमारा घर टूट गया क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।